के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको X6 न्यू एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आपके मोबाइल फ़ोन में ना कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं आती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन में ना कॉल करते हैं तो आवाज़ नहीं आती है, ठीक है, हमारे को। तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का ना ये जो फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको ना नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में ना आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको ना एक ऑप्शन देखने को मिलता है, ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू। एंड्रॉइड सिस्टम वेब व्यू का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको स्टोरेज पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है। आपका पेज आएगा ना, इसमें आपको क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है। तो आपका पेज आएगा क्लियर कैच का, इसे ओके करना है। आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या, आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन का जो ईयर स्पीकर होता है ना ऊपर वाला, इस वाले स्पीकर को आपको ना हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, इसमें थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण आवाज नहीं आती है, ठीक है। तो ध्यान रखना है स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो डैमेज हो सकते हैं। तो इसलिए ध्यान रखना है स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपको अपने फोन को ना एक बार रिबूट जरूर कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन आएगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन आता है, इसे आपको फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है ना? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?